चलो खेलते हैं कल मीशा का जनम दिन था मीशा की मा ने घर को गुबबारों और जालरों से सजाया था मा मीशा के लिए गेन और बल्ला लाई थी पिताजी ने उसे कमीज और जूते दिलबाय थे मीशा बहुत प्रसंद था मिशा शाम को कमीज और जूते पहन कर हाथ में गेंद और बल्ला लेकर खेलने निकला सामने से काला चश्मा लगाए बंदर आ रहा था हाथ में छड़ी लिए लोम्री भी उसके साथ थी लोम्री बोली क्यों मित्र कहां चले मिशा बोला यह देखो मेरा नया गेंद और बल्ला चलो खेलते हैं हाँ हाँ चलो तीनों चल दिये रास्ते में उन्हें खरगोश और हिरन मिल गए वे भी उनके साथ खेलने चल दिये सब मैदान में पहुंचे तब ही हाथी और शेर भी वहां आ गए हाथी बोला मैं तुम्हारी साहता करता हूँ उसने जटपट तीन डंडे गाड़कर विकेट बना दी खरगोश ने गेंद उठा ली और बल्ला उठा कर मिशा खेलने के लिए तैयार हो गया बंदर सामने वाले पेर पर चड़कर बैठ गया खेल शुरू हुआ खरगोश ने गेंद फेकी मिशा ने बल्ला घुमाया गेंद दूर जाकर गिरी हिरन दोड़कर गेंद उठा लाया तब तक मिशा ने दो रन बना लिये थे खरगोश ने फिर गेंद फेकी मिशा ने बल्ला घुमाया जोर की आवाज आई चौका चौका नहीं आउट बंदर हात में गेंद लिए पेर से नीचे कूत पड़ा गेंद मैंने लपक ली है सब हस पड़े अब शेर की बारी आई हाती ने गेंद फेकी शेर ने बल्ला घुमाया अरे यह क्या बल्ला हवा में था और गेंद विकेट कीपर लॉमडी की हात में सब हस हस कर लोट पोट हो गए सूरज डूब रहा था बड़ा मज़ा आया कल फिर खेलेंगे कहकर सब अपने अपने घर चले गए धन्यवाद